सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। तो आज इस वाले वीडियो में अपन चेन मेंटेनेंस करने वाले इस बाइक का। तो देख लो अभी क्या क्या चीज़ लगती है। तो मैंने सब लाके अभी रख दिया है। तो अब ये आपको एक एक करके दिखाते हैं। चेन क्लीनिंग एंड चेन मेंटेनेंस के लिए आपको 5 चीज़ें लगने वाली हैं। तो पहली चीज़ हो गई अपना पेपर। तो पेपर अपन इसलिए यूज़ करने वाला है, जितना भी आपके चेन में से डर्ट निकलने वाला है तो वो पेपर के ऊपर गिरेगा, ना कि आपका जगह ख़राब करेगा। तो पेपर अपन ज़्यादा डर्ट ना फैले इसके लिए यूज़ करने वाला है। और सेकंड चीज़ हो गई एलन की। तो ये एलन की है 5 mm की। तो अपने को ये एलन की किस लिए चाहिए, तो अपने को ये एलन की फ्रंट स्पॉकेट खोलने के लिए चाहिए, जिससे अपन अपना फ्रंट स्पॉकेट भी प्रॉपरली क्लीन कर पाए, ना कि बाहर के बाहर क्लीन कर दे ना, फ्रंट वाले स्पॉकेट को खोल के भी क्लीन करना है। ठीक है। थर्ड नंबर पे आएगा आपका डीजल। तो डीजल अपन यूज़ कर रहे हैं चेन क्लीनिंग करने के लिए, ना कि मैं मोटूल का चेन स्प्रे क्लीनिंग यूज़ नहीं कर रहा हूँ, जो कि वो बहुत मतलब एक्सपेंसिव हो जाता है। अगर आपको ज़्यादा टाइम बचाना है तो आप मोटूल का चेन ल्यूब करने के लिए अपन मोटूल का चेन ल्यूब स्प्रे यूज़ करेंगे, जो कि बेस्ट है। और फिफ्थ नंबर पे आएगा ब्रश। तो डोंट माइंड यूज़ कर रहा हूँ जूने वाले, उनके पास प्रॉपर ब्रश नहीं है चेन क्लीनिंग करने का, तो आप टूथ ब्रश भी आपके जूने वाले यूज़ कर सकते हैं। तो आगे का प्रोसेस देखिए। और अभी हमने पेपर डाल दिया है नीचे, और पेपर ना उड़े इसके वजह से, पेपर ना उड़े हवा की वजह से, तो हमने चेन लूप का डब्बा रख दिया है, जिससे वो उड़े ना, और डट अब सब पेपर पे गिरने वाला है। और अपने को फ्रंट पॉकेट कवर खोलने वाला है, एंड ये भी खोल लेंगे। सामने का सब क्लीन करना है, प्रॉपर क्लीन करना है। तो ये भी खोलूँगा और ये भी खोलूँगा। तो जस्ट अब अभी आप देखो। It's a 16 bop in the dark.
आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आएगा चेन मेंटेनेंस के बारे में। लाइक एंड शेयर करें। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, पीस आउट।